हेलो गाइस, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ RR310 के बारे में, उनके वाइब्रेशन इशू के बारे में और कुछ फेयरिंग साउंड के बारे में। तो मोस्टली ये प्रॉब्लम स्टार्ट होती है अराउंड लाइक 1 ईयर 2 ईयर के बाद, और ये प्रॉब्लम बहुत से गाड़ियों में है। कुछ इश्यूज़ होती है हमारे गलतियों के कारण, सर्विस सेंटर की गलतियों के कारण, जो फेयरिंग में साउंड आने लगती है इस पार्ट में, बेसिकली इस पार्ट में या इस पार्ट में या ऐसा टैंक के पार्ट में। तो वो सब वाइब्रेशन इश्यूज़ के कारण वो साउंड्स आती है और वो बहुत इरिटेटिंग होती है। राइड के टाइम पे आपको साउंड्स आते रहते हैं, तो आपको, मेरे को खास करके मेरे को चलाने का मन नहीं करता है जब वो साउंड्स आते हैं। तो एक वो फील होता है राइड का, वो चला जाता है। तो मैंने उसको फ़िक्स कर दिया है। मैंने 1 साल 2 साल बहुत बार सर्विस सेंटर में गया, उसको फ़िक्स करने की कोशिश किया, पर वो फ़िक्स नहीं हो पाई। तो मैं खुद से अपने बाइक को खोला और प्रॉब्लम्स डिटेक्ट किया, कहाँ से साउंड आ रहा है, क्या करना चाहिए। तो उसके बाद मैंने फाइनली इसको फ़िक्स कर लिया है। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इसको कैसे फ़िक्स करना है। तो आप भी देख के, आप अगर आपके बाइक में ये इश्यूज़ है तो आप भी ये वीडियो देख के आप उसी चीज़ को फ़िक्स कर सकते हैं। तो मेरी बाइक है ये RR310 BS4 है, 2018 वर्जन है, और ये बाइक 41,918 किलोमीटर चल चुकी है अभी। और ये मेरी बाइक है, अभी तक गुड कंडीशन में है, कोई इश्यूज़ नहीं है अभी तक बाइक में, इंजन में कभी कुछ प्रॉब्लम नहीं आया। तो मैं बताने वाला हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही थी। तो प्रॉब्लम आ रही थी मेरे को इस पैनल पे। ये जो पैनल है आपके साइड में, ये जो पैनल है, इस पार्ट में साउंड आ रहा था बहुत। तो एक्चुअली प्रॉब्लम क्या हुआ था कि ये जो नट होता है, यहाँ पे जो नट है, इसको मैंने ओवर टाइटन कर दिया, या फिर सर्विस सेंटर वालों ने किया। तो इसके अंदर एक क्लैंप होता है, क्लैंप जो होता है यहाँ पे एक फ़िक्स होता है। तो ये प्लास्टिक का क्लैंप होता है, उसके ऊपर एक मेटल का वॉशर टाइप रहता है अंदर में, तो वहाँ पे ये जाके फ़िक्स होता है। तो वो जो प्लास्टिक का जो पैनल था वो ब्रेक हो चुका है, तो यहाँ से मेरे को बहुत वाइब्रेशन का साउंड आ रहा था। तो वो मैंने फ़िक्स कर दिया है। तो मैं आज आपको ये दिखाने वाला हूँ कि आपको प्रॉपरली 100% ये वाइब्रेशन का साउंड या फेयरिंग का साउंड कैसे रिमूव करना है। तो मैं अभी ये वीडियो आपको खोल के ये पैनल बताता हूँ क्या करना है। ऑलरेडी मैंने फ़िक्स कर लिया, टेस्ट कर लिया है, तो साउंड ज़रा से भी नहीं आ रही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये टूल बॉक्स है हमारे, जो बाइक के साथ ही मिलता है। तो इसके अंदर आपको पैनल खोलने के लिए, ये पैनल खोलने के लिए आपको टूल बॉक्स से आपका एलन की जो होता है वो निकाल लेना होगा। बस एक ही टूल से आपका पूरा काम हो जाएगा। तो ये आपको निकाल के मैं आपको अभी खोल के दिखाता हूँ। A few moments later. हाँ, तो मैंने अभी यहाँ के नट्स वगैरह सारे खोल लिए हैं, तीनों नट्स है मैंने यहाँ पे खोल लिए हैं। अभी इसको ओपन करने के लिए थोड़ा इसको आगे की तरफ स्लाइड करना पड़ेगा, तो ये ऑटोमेटिकली अपने आप ओपन हो जाता है। तो मैं इसको अभी पकड़ के थोड़ा स्लाइड कर रहा हूँ। स्लाइड करते ही आपके ये पैनल थोड़ा यहाँ से बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है, यहाँ पे एक रबर पैनल होता है, यहाँ पे अटैच रहता है, तो इसको भी निकालना होगा। ऐसे करके आपने निकाल लीजिए। अब इसको आराम से आप बाहर निकाल लीजिए, तो ये बाहर आ जाएगा इस तरह से। तो ये है वो सॉल्यूशन। सो एक्चुअली ये सब पार्ट्स जो है वो आपके इस पैनल पे, इस पार्ट पे टच करते हैं और यहाँ पे टच करते हैं, तो उसके कारण वाइब्रेशन आता है। तो ये जो क्लैंप था अंदर में है, यहाँ पे जो क्लैंप था वो यहाँ पे ब्रेक हो चुका था। तो इस पे मैंने फेविक्विक से लगा के इसको प्रॉपर्ली अटैच कर दिया है। और ये डबल साइडेड टेप है, तो मैंने डबल साइडेड टेप लिया। उसके ऊपर का जो कवर होता है उसको मैंने नहीं निकाला है, क्योंकि अगर आप इसको निकाल देंगे तो आप जब इसको अटैच करेंगे तो वो चिपक जाएगा, यहाँ पे स्टिक हो जाएगा। तो फिर आपको ये पैनल निकालने में और लगाने में बहुत प्रॉब्लम होगा। इसीलिए मैंने बस स्टिक किया ऊपर का, ये जो प्लास्टिक रबर होता है या फिर स्टिकर होता है वो मैंने निकाला नहीं।
तो आपको इस तरह से एक यहाँ लगाना जहाँ जहाँ से वो बॉडी पे वो टच होता है, एक यहाँ लगाना है, एक यहाँ लगाना है, एक यहाँ, और ये जो कॉर्नर पार्ट है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि यहाँ पे वो फेयरिंग टच होता है, यहाँ पे वो फेयरिंग टच होता है, यहाँ पे होता है। तो यहाँ से ही वो इंजन चालू करने के बाद वो वाइब्रेट होता है, वो टच होकर आपको इंजन में आपका वो साउंड प्रोड्यूस करता है आपका फेयरिंग का। तो ये मैंने लगाया, उसके बाद मैंने इसको फिक्स कर दिया। ये जो पूरा साउंड है यहाँ पे अच्छे से डैम्पिंग हो जाता है, ये डैम्पिंग का काम करता है। तो आराम से डैम्पिंग होने के बाद वो साउंड नहीं आता है। तो सेम चीज़ मैंने उस साइड भी किया है। तो उस पैनल पे सेम चीज़ आपको करना, ओपन करके ऐसा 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 आपको सब जगह पे स्टिक कर देना। उसके बाद आपका पूरा साउंड का इशू चला जाएगा, और फिर ये पैनल को आपको वापस इसी जगह पे आराम से स्लाइड इन कर देना। और ये जो रबर पार्ट है यहाँ पे, इसको फिर आपको यहाँ पे एक होल होता है, यहाँ पे इसके अंदर आपको वो रबर पार्ट लगा देना, तो प्रॉपरली फिक्स हो जाएगा और आपका साउंड का जितना भी इशू है वो कंप्लीट ख़त्म हो जाएगा। अगर सेम चीज़ आपका साउंड इस पैनल से आ रहा है, ये ऊपर के पैनल से, तो आपको यहाँ पे से एक नट खोलना है। ये खोलने के बाद, ये वाला पैनल खोलने के बाद आपको ये नट खोल के आपको ये इजीली बाहर स्लाइड आउट हो जाएगा। तो आप इसके अंदर भी डबल साइडेड टेप का यूज़ कर सकते हैं। उस साइड भी अगर वहाँ से साउंड आ रहा है तो उधर का डबल साइडेड टेप यूज़ कर सकते हैं। इधर भी है, तो मैंने इस साइड पे और ये इस साइड पे, दोनों साइड पे मैंने वो सेम चीज़ यूज़ किया है, तो वो प्रॉब्लम पूरा ख़त्म हो चुका है। तो अभी कोई इशू नहीं है, तो अभी ये कर सकते हैं और अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो ये थी मेरी फेयरिंग के साउंड के इशू के बारे में जो मैंने फ़िक्स किया अभी इस वीडियो में। सो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है हैंडल बार के वाइब्रेशन के बारे में। सो कैसे मैंने हैंडल बार के वाइब्रेशन को फ़िक्स किया, फिर सीट के वाइब्रेशन को फ़िक्स किया, और फिर फुट पैक के वाइब्रेशन को फ़िक्स किया। क्योंकि यहाँ पे राइडिंग के टाइम पे बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन आती है, सीट्स पे आती है, इस पार्ट पे टैंक्स पे आती है, और हैंडल बार पे तो बहुत ज़्यादा आता है। तो मैंने उसको भी फ़िक्स कर दिया है। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में वो बताऊंगा कि कैसे आपको वाइब्रेशंस वगैरह फ़िक्स करना, और मैं बताता हूँ कि 90 to 95% आपका वाइब्रेशन इशू वो फ़िक्स हो जाएगा, वो गारंटीड है। आप सेम चीज़ करेंगे तो वो हो जाएगा। तो मैं आपको वो चीज़ नेक्स्ट वाली वीडियो में बताऊँगा। थैंक यू, और सब्सक्राइब करें इस चैनल को फॉर दिस टाइप ऑफ कॉन्टेंट ओनली, and everything what bothers you in this bike will be fixed. I will tell you the 100% solution. Thank you.